गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास फाइव, हाउ आर यू? आई होप स्टूडेंट यू ऑल आर फिट एंड हेल्दी। सो स्टूडेंट, लेट रिकैप्चुलेट व्हाट वी हैव डन इन आवर प्रीवियस वीडियो। सो इन प्रीवियस वीडियो स्टूडेंट, वी हैव कंप्लीटेड चैप्टर नंबर 16 एंड वी आर डूइंग द लॉन्ग क्वेश्चन आंसर ऑफ द चैप्टर। So, chapter 16, the Great Indian Desert. This chapter we have completed. Now, student, take out your book and open page number 101. So, student, today we start a new chapter. And the name of the chapter is British Rule and the First War of Independence. So student, we start with a new chapter, British Rule and the First War of Independence. So what are the learning objectives of this chapter, student? The causes and effect of the First War of Independence in 1857. So in this chapter, student, we will discuss what are the causes of the First War of Independence, that is in 1857. How the British rose to power? Because British come to India to trade. ठीक है, व्यापार करने आए थे. So how they come into a power? This thing and what is the reason for that we will discuss. Next is unrest during the British rules and what are the problem faced by the people when British peoples are ruling our country India. So what type of a problem faced by the people at that time, and due to this in 1857 all these causes, due to this the 1857 the First War of Independence takes place. Is it clear? So student, let's start with the book. India enjoy a flourishing trade with Europe in the ancient time. Okay, when we are talking about the past time, old time, at that time, so with the European countries, with India is doing the trade, and at that time they are very happy. Okay, and at that time with this trade with the Europe peoples, they are very happy at that time. But what happens, student, and what are the things they trade, मतलब वो कौन सी चीजें थी जिनका इंडिया क्या करते थे, व्यापार करते थे. ठीक है,
ठीक है, सो दैट दे सेंड थिंग्स टू डिफरेंट थिंग टू अदर कंट्री. सो इंडियन स्पाइसेस, सिल्क एंड कॉटन, व्हाट आर द थिंग्स इंडिया ट्रेड एट दैट टाइम. So student, things trade that time are Indian spices, silk and cotton. So in the beginning these are the things which the Indian trade with the Europe peoples. So these are spices, जो मसाले होते हैं बेटा उनको spices बोलते हैं. ठीक है, आप लोग मसाले खाते हो ना. So and if there is any confusion you ask your mother, she will show all the spices which she use at the time of cooking. ठीक है, so things that Indian trade that times are Indian spices, silk and cotton. Okay, now see, and these things are taken by land to ports in the Red Sea. So ports to already in a coastal plains. What are sea ports? Sea student, where the ship dock stand, that place is known as harbor, and that place is deep enough because ship is not small like a boat, it is very huge. Wo bahut bada hota hai ship. Okay, so that place is known as harbor, a deep enough so that the ship can be in coastal plains, that ships to dock near the land. So is it clear? So what is harbor? A place along the coastal line which is deep enough for ships to dock near the land, that is known as harbor. That is known as harbor. Now, what is seaport student? Around this harbor, there is a city around this harbor. So, that place is known as ports. ठीक है? जैसे इन वाराणसी रिवर गंगा, देयर आर लॉट ऑफ घाट्स देयर, एंड अराउंड द ऑन द बैंक ऑफ रिवर गंगा यू विल सी मैनी पीपल्स लिविंग देयर. ठीक है, पूरा एक शहर बस गया है. ठीक है, सो इन द सेम मैनर नियर द हार्बर ए सिटी इज डेवलप्ड, क्योंकि जहाज लोड भी होते हैं यहाँ पे, शिप्स अनलोड भी होते हैं. So the city which develop near these harbors that are known as seaports, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, seaports बोलते हैं. Is it clear? Okay. A city which grows around a harbor that is known as seaports. Okay. Now see what are the things at that time, in the past time, or you can say in the old time. So India is doing trade with Europe, and what are the things they are trade at that time? Trade matlab hota hai vyapar karna.
ठीक है, व्हाट थिंग्स वी सोल्ड टू अदर पर्सन्स और गिव टू अदर पर्सन एंड इन रिटर्न वी आर गेटिंग मनी फ्रॉम देम। ओके, सो थिंग्स ट्रेड दैट टाइम आर इंडियन स्पाइसेस, सिल्क एंड कॉटन। ओके, सो दीज थिंग्स आर टेकन टू दीज सी पोर्ट्स एंड फ्रॉम दीज सी पोर्ट्स इन द रेड सी एंड फ्रॉम देयर फ्रॉम दीज पोर्ट द गुड्स वर लोडेड इन ए शिप्स। ठीक है, फ्रॉम दीज पोर्ट्स द गुड्स वर लोडेड इन शिप्स बाउंड फॉर यूरोप। ओके, फॉर ए लॉन्ग टाइम मोस्ट ऑफ द ट्रेड वॉज अनट्रेवल्ड। सो दिस इज अ टाइम वेन इंडिया इज डूइंग ट्रेड विद यूरोप पीपल्स। एट दैट टाइम दे आर वेरी हैप्पी एंड वट आर द थिंग्स दे आर सेंडिंग, दैट इज स्पाइसेज, सिल्क एंड कॉटन। सो ऑल द थिंग्स आर एंड हाउ दीज आर थिंग्स आर गोइंग, दीज थिंग्स आर गोइंग इन द शिप। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यहाँ क्या है बेटा, वाटर ट्रांसपोर्ट है। मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट कौन यूज हो रहा है बेटा, दैट इज द वाटर ट्रांसपोर्ट। सो ऑल दीज थिंग्स आर वी इंडियन पीपल्स ऑल दे आर सेंडिंग दीज थिंग्स विद द हेल्प ऑफ द टू यूरोप विद द हेल्प ऑफ द शिप। इज इट क्लियर नाउ? एंड एट दैट टाइम देर इज नो ट्रबल इन ट्रेडिंग। ठीक है, एट दैट टाइम देर इज नो ट्रबल इन ट्रेडिंग। नाउ व्हाट्स हैपन, ए पोर्तुगीज एक्सप्लोरर जो डिफरेंट जगहों की क्या करते हैं, खोज करते हैं। ठीक है, सी इन द बिगनिंग पीपल्स आर मूविंग ऑन दिस ships, मूविंग ऑन द ships, एंड इन दिस मैनर दे डिस्कवर मैनी कंट्रीज। ठीक है, क्योंकि आपको पता है ना बेटा क्या है, 7 कॉन्टिनेंट्स हैं हमारे, जो मैंने तुम लोग को प्रीवियस चैप्टर में कहीं ना कहीं डिस्कस किया था। ठीक है, तो जमीन के 7 ही लैंड्स प्लेसेस हैं और अदर प्लेसेस आर क्या है, वाटर, बिकॉज वी नो दैट 72% अर्थ पे क्या प्रेजेंट है, वाटर ही है। लैंड इज वेयर यू विल सी द लैंड देयर, इट इज डिवाइडेड इनटू 7 कॉन्टिनेंट्स और ये कॉन्टिनेंट्स एकदम आपस में एक दूसरे के पास नहीं है। ठीक है, सो दीज एक्सप्लोरर दे डिस्कवर मेनी कंट्रीज। सो व्हाट इज द, यू कैन से विद दीज वाटर ट्रांसपोर्ट मेनी कंट्रीज आर डिस्कवर्ड। ठीक है, बहुत सी कंट्रीज का जो पुराने समय में ओल्ड टाइम में एक्सप्लोरर्स आर मूविंग विद द मीन ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट एंड दे ड्यू टू दिस वाटर ट्रांसपोर्ट वो इसलिए चलते थे कि शायद हो सकता है कहीं पे इस वाटर के इस वाटर में कहीं भी कोई कोस्टल लाइन पे हो सकता है कि कोई और कंट्री हो। ठीक, इज इट क्लियर? इन दिस मैनर मैनी कंट्रीज आर डिस्कवर्ड। बात आ गई समझ में? क्योंकि देखो ऐसा है, ओल्ड टाइम में ना तो उस समय एरोप्लेन्स थे। ठीक है, मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट अगर होंगे भी तो वो तो अपने एरिया ही में चलेंगे ना। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट जो लैंड ट्रांसपोर्ट होती है वो वाटर में नहीं ना चल सकता। और मैंने आपको बताया ना कि अर्थ में क्या 7 कॉन्टिनेंट है। ठीक है, जो लैंड है जहाँ पे दुनिया है, एंड रेस्ट ऑफ द पोर्शन इज कवर्ड विद द वाटर। सो विद दीज सी रूट मैनी एक्सप्लोरर डिस्कवर डिफरेंट कंट्रीज ऑल्सो। सो एट दैट टाइम द रूट विच इज यूज फॉर ट्रेडिंग विद द यूरोप, दैट इज अ वेरी लॉन्ग रूट। ओके, सो स्टूडेंट, सो एट दैट टाइम द रूट इज वेरी लॉन्ग। नाउ व्हाट्स हैपन, दिस बिगन टू चेंज आफ्टर ए पोर्तुगीज एक्सप्लोरर कॉल्ड वास्को डी गामा discovered a direct sea route to India from the lowest coast of Africa. Now the time is change. Is it clear? So you can note down.
सो पोर्टुग्यूज एक्सप्लोरर And what was his name? Vasco da Gama. So Vasco da Gama was a Portuguese explorer. He find a new route to India from lowest coast of Africa. Now when this new route is found by Vasco da Gama, then many other country peoples are also start coming in this area. Okay, pehle se Europe wale hi ek rasta tha, lekin jab famous explorer ne India ke liye ek new sea route discover kar diya, then people from many other countries start coming to India for the trade. ठीक है, they come to India for the trade. So now student, what's happened? After the discovery of this sea route, European begins sailing to India directly for trade. Okay, अब ये जो new route जो discover हो गया, अब Europeans क्या directly India आने लगे इस route से, जो रूट इसने डिस्कवर किया, किसने? वास्को डी गामा ने. नाउ द थिंग्स चेंजेस, नाउ सी व्हाट्स हैपन. द पोर्टुगीज वर द फर्स्ट टू रीच इंडिया. अंडरलाइन दिस, यू कैन अंडरलाइन दिस आल्सो. द पोर्टुगीज, आई एम राइटिंग ऑन द बोर्ड, यू अंडरलाइन इट इन योर बुक. The Portuguese were the first to reach India. So Portuguese were the first to reach India. Before that kya hai, सी रूट से जो इंडिया के जो शिप्स जाते थे यहाँ से, सो नो वन नो द डायरेक्ट रूट, किसी को इंडिया का पता नहीं था. इज इट क्लियर? बट नाउ व्हेन द न्यू रूट वाज डिस्कवर बाय दिस एक्सप्लोरर, नाउ दे स्टार्ट कमिंग, ठीक है, विद द शिप्स डायरेक्टली टू इंडिया. अब वो लोग डायरेक्टली शिप से कहाँ आने लगे? इंडिया पे आने लगे. ठीक है, एंड मैनी, देखो सबसे पहले आए पोर्तुग्यूज, एंड आफ्टर डैट they are followed by the Dutch and French peoples also. ठीक है, so all these trader made huge profit from their trade with India. And see, when new route, sea route has been discovered, after that many peoples, even Dutch and French peoples, they also come to India to trade. Okay, and for example, next the important thing is that all these trader made huge profit. Why? What is the reason for that? Anyone can guess what is the reason for that? They are getting a huge profit. Reason is population. Is it clear? Reason is a population of India. Okay, so in India there are many peoples in India, and they are getting a big market here, so they are earning a lot of profit. ठीक है, क्योंकि इंडिया की बेटा population बहुत ज्यादा थी, and at that time it is
इंडिया इज डिवाइडेड इंटू स्मॉल स्मॉल टेरिटरीज, छोटे छोटे राज्यों में या क्षेत्रों में, एरियाज में ये बटा हुआ था। तो यहाँ बहुत पॉपुलेशन थी। सो जो उन्हें, जो वो लोग ट्रेड कर रहे थे, दे आर गेटिंग वेरी गुड प्रॉफिट फॉर डैट, इज इट क्लियर? बट एंड दे हैव अ वेरी टफ हार्ड कॉम्पिटिशन ऑल्सो बिटवीन दिस पीपल्स, इनमें आपस में बहुत कॉम्पिटिशन भी था, ओके, बिकॉज यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी। सो दैट इज द रीजन, देखो, दे दिस लेस टू स्टिफ कॉम्पिटिशन एंड रिवरली अमंग्स देम, बट द ब्रिटिश वर द फाइनल विनर्स आफ्टर आउटस्टिंग अदर यूरोपियन पावर्स। बट इन द लास्ट में क्या हुआ, कॉम्पिटिशन क्यों, अदर अदर कंट्रीज के पीपल्स आ रहे थे ट्रेड, सो दैट इज द रीजन दे हैव अ वेरी टफ कॉम्पिटिशन बिटवीन देम। बट इन द लास्ट स्टूडेंट वट हैपन्स, सारा ट्रेड पे जो कंट्रोल जो किसका आ गया, वो ब्रिटिश पीपल्स का आ गया। और ये वर्ड है ना आउटस्टिंग, आउटस्टिंग मीन्स उन्होंने सबको बिजनेस ट्रेड करने से रोक दिया, बाकी जो पीपल्स थे उन सबको हटा दिया। लास्ट में पूरा कंट्रोल किसके पास आ गया, ब्रिटिश पीपल्स के पास आ गया, इज इट क्लियर? बिकॉज इंडिया, द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, ड्यू टू पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, दे हैव ए वेरी गुड ट्रेड हियर। सो बट मेनी पीपल्स फ्रॉम डिफरेंट कंट्री कम हियर फॉर ट्रेड, बट इन द लास्ट द हु इज द विनर, हु हैव अ कंट्रोल ऑन दिस ट्रेड, दैट इज द ब्रिटिश पीपल्स। ब्रिटिश पीपल्स, अंडरलाइन दिस ऑल्सो इन योर बुक, ब्रिटिश वर द फाइनल विनर्स आफ्टर आउटस्टिंग अदर यूरोपियन पावर्स। इन द लास्ट द होल कंट्रोल ऑन दिस ट्रेड इज ऑफ ब्रिटिश पीपल। नाउ सी व्हाट्स हैपन, व्हाट दे हैव डन। नेक्स्ट, हाउ डिड द ब्रिटिश कम टू रूल इंडिया। देखो, वो इंडिया आए थे ट्रेड करने, बट हाउ दे स्टार्ट रूलिंग इंडिया। नाउ सी व्हेन दे कम टू इंडिया, सो व्हाट्स हैपन। सी, इनिशियली द ब्रिटिश केम टू इंडिया ओनली फॉर ट्रेड, बट सून दे रियलाइज्ड दे नीड टू एस्टेब्लिश देयर रूल ओवर इंडियन टेरिटरीज सो दे कुड ट्रेड फ्रीली, ओके। सो इनिशियली मीन्स इन स्टार्टिंग, व्हाट वाज द पर्पस ऑफ द ब्रिटिश पीपल इज दैट दे ओनली कम टू इंडिया फॉर ट्रेड, बट व्हेन दे सी दैट द कंट्री इज डिवाइडेड इनटू मेनी स्मॉल स्मॉल टेरिटरीज, ठीक है, ऐसा नहीं था जैसे आज है इंडिया, ठीक है, 28 स्टेट्स हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ओके, एंड होल कंट्री स्टैंड्स टुगेदर। तो ओल्ड टाइम में क्या था, इट इज डिवाइडेड, ओल्ड टाइम में हम लोग कंसीडर करें तो एरिया जो इंडिया कंट्री है, इट इज डिवाइडेड इनटू मेनी स्मॉल स्मॉल एरिया, ठीक है, इट इज डिवाइडेड इनटू मेनी स्मॉल स्मॉल एरियाज। एंड क्योंकि उस समय नवाब सब क्या करते थे, रूल करते थे उस समय इंडिया में, देयर इज अ रूल्स ऑफ ए नवाब्स, ठीक है। सो एट दैट टाइम दे सी दैट द इंडिया इज डिवाइडेड इनटू मेनी स्मॉल स्मॉल टेरिटरीज, सो व्हाट कम्स इन देयर माइंड। अब देखो बेटा, जैसे आप कुछ भी करते हो, जैसे अभी इससे प्रीवियस क्लासेस में आप लोगों को पढ़ाया गया होगा, तो वी आर गेटिंग ऑल द फैसिलिटीज एंड गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग फैसिलिटी टू अस, सो फॉर दैट व्हाट वी डू, वी आर पेइंग द टैक्स ऑन टाइम, एवरीथिंग विच वी आर बाइंग फ्रॉम द मार्केट, फॉर द एवरीथिंग वी आर गिविंग द टैक्स फॉर दैट। हम कुछ भी चीज बाई करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसके लिए हमें टैक्स देना पड़ता है, ओके। So these British peoples, they are very clever. They see that country is very big, but they are not united. ठीक है, उन्होंने देखा कंट्री तो बहुत बड़ी है और यहाँ क्या है, ट्रेड करने के लिए पॉपुलेशन भी यहाँ बहुत ज्यादा है, सो दे विल अर्न अ वेरी गुड प्रॉफिट बाई डूइंग ट्रेड विद दिस कंट्रीज, बट वट कम्स इन देयर माइंड that they are not united, they are divided into small small parts,
So what come in the mind of the British people that if they establish their own seaports here, ठीक है, तो ब्रिटिश पीपल्स के माइंड में आया कि हम बाहर से आ रहे हैं, यहां कर रहे हैं, तो वी आर पेइंग टैक्स आल्सो फॉर दैट। ठीक है, तो व्हाट कम्स इन देयर माइंड दैट नाउ दे डेवलप देयर ओन सी पोर्ट्स। ठीक है, सी पोर्ट्स अभी मैंने बताया ही था आप लोगों को, उनके दिमाग में आया दे आर कमिंग फ्रॉम देयर विद द शिप्स, सो इफ वी डेवलप आवर ओन सी पोर्ट देन we don't have to pay any tax, we get lot of profit here, is it clear? Because the country is not united, they are clever people, they see that it's a very big country but the whole country is divided into very small areas, so what comes in their mind and the other peoples who are coming for the trade, they also in the last I earlier told you in the last में बाकी traders क्या है, they go back, the only one who make the control on this trade is that the British people, so now they thought that if they make their own seaports then they can freely, they could do trade freely, they don't have to pay any tax for that comes in the mind of the British people. Now what they do, students, see, they started building ports and maintained armies at their trading centers. Okay, now what they start doing, they start building seaports, and where they have made their sea, they maintained armies also, where they are doing the trading, where are the trading centers of this British people, even they start building the seaports also, and another thing is that they maintain their own army in that places. ठीक है, क्योंकि उन्हें ये बात पता चल गई कि यहाँ क्या है, this country में peoples are not united, there it is divided into very small parts, so उन्होंने अपने सीपोर्ट्स भी बिल्ड करना स्टार्ट कर दिए और अपनी आर्मी भी वहां रख दी ट्रेडिंग सेंटर्स में. ओके, एंड दैट इज द रीजन द फर्स्ट साइन ऑफ दिस चेंज वाज द बैटल ऑफ प्लासी इन 1757 इन बंगाल. दैट इज द रीजन Battle of Plassey in 1957 in Bengal. So due to this, what is the reason? Now they start building their own seaports. Ports mean the city around the harbor, जो भी पहले आप लोगों को बताया था. ठीक है, तो और another thing क्या है, they start maintaining on that trading centers, even they start maintaining their armies also. ठीक है, उन्होंने अपनी आर्मी भी लगा दी, अपने ट्रेडिंग सेंटर जो बनाए, बिल्डिंग सीपोर्ट्स बनाए, वहां पे अपनी आर्मीज भी लगा दी. सो इन 1957 बैटल ऑफ प्लासी, इट स्टार्ट इन बंगाल. सो दिस बैटल इज बिटवीन द ब्रिटिश पीपल एंड द नवाब ऑफ बंगाल्स. बंगाल्स में उस समय क्या है, मुगल इंप्रेस थे. ठीक है, सो दिस फर्स्ट बैटल विच टुक प्लेस इन 1957 बिटवीन ब्रिटिश पीपल एंड नवाब ऑफ बंगाल.
दिस. ओके ओके थैंक यू स्टूडेंट.